सो हाय दोस्तों, आज हमारे पास में है X90 Pro Vivo का फ़ोन विच इज़ अ फ्लैगशिप फ़ोन co-engineered by Zeus. So let's quickly do the unboxing. So now we have a phone, let's keep it aside. ये 120 वॉट का चार्जर, ये हमारे पास में टाइप सी टू टाइप सी केबल सिम इजेक्टर, ये हमारे पास में इसका इनबॉक्स कवर है। अब आता है हमारा फ़ोन, लेदर, वीगन लेदर, 3 सेट ऑफ कैमरा। स्क्रीन इसकी एमोलेड डिस्प्ले है, 1300 नेट्स की पीक ब्राइटनेस, 6.78 इंचेस की इसकी स्क्रीन है हमारी।